रमेश सिंह ने वो चीज बताई जो कुछ खत्म होगी और कुछ बीमारी नहीं आगी। के खत्म होया और के बीमारी आगी, क्या लिखा है? न्यू बोला रे माँ का राज, बाप की चौधरी और प्यार रहा ना भाई का। बूढ़े ने बोले रमेश सिंह के कहे माँ का राज बाप की चौधर प्यार रहा ना भाई का, अगर क्यों ना रहा या बिजली की उकर पड़ी छो में बताइयो गणे बैठे होंगे नु बोला ताऊ या बिजली नु पड़गी। ओगे मर्दी गुलाम पीर के घर में राज लुगाई जा। कड़ा गया माँ का राज और कड़ा गई बाप की चौधरे। और कद तक गई लू मैं बता दूं, जब तक जापे बाण की जगह साड़ी आने लगी है, जब तक गई ये चीज। कैसे? नंबर 1 पे क्या कहा, क्या बताओ? भाई माँ का राज बहू ने ले लिया, माँ का राज बहू ने ले लिया। चार जगर की ताड़ी का अच्छी बुंडी छोरा बक दे, कया मान के साड़ी का घर के दन ने सारे बरते न कुर्ता सिमता आड़ी का। खाली हाथा बाहर चली जा, सूट समा दे साड़ी का। खाली हाथा बाहर चली जा, सूट समा दे साड़ी का। सास ससुर भी नस्तर के, सास ससुर भी नस्तर के, जो खा जमाल जमाई का। राजू उठन निवासी बहुत सारा मान सम्मान, पहले 100 रुपए से और मान सम्मान करते, बार बार धन्यवाद। छन्ना हो से के साड़ी का छन्ना हो से साधु रस्ते तार किसा के रंडवा का गरवसा
और दुश्मन पे एतबार किसा दया धर्म ना जात लोभ के वो कर पण साऊ कार किसा जो करा वीर की अरे गेल्या आया वो दादा का आया केदार किसा करा वीर की अरे गेल्या आया दादा का केदार किसा वो रगदवाने श्रृंगार किसा रे रगदवाने श्रृंगार किसा वेदों में फरमाया नंबर 2 पे कवि ने बताया कि भाई भाई में कितना प्यार रह रहा है। ये घरे का मर्द मुंह कटने लग गया, इस बात के पीछे भी एक कारण है। बहू नू कहेगी जेठ ने नुएगी चाहे रोए डेढ़ की मुँह छान पाड़ लूंगी, क्या ना मुँह छरा खदा मारे से। अरे सभा बदल गया, सिस्टम बदल गए। घर में बीरबानी रोटी पौन लग गया कर दी। पहली रोटी हारदी गऊ की और सप्ताह खरियाड़ा मोटा रोट हारदा कुत्ता खातर काचा पका। ये सिस्टम बदल गए। मानस बाथरूम में तो भाजदा ही लगेगा तोलिया लपेट के बनियान में और मैडम रसोई पे पहली रोटी कर लेगी। भीतर दांदा भगवान फेड़ दे एक रोटी ड्यूटी पर वार होगी, उस गऊ वाली रोटी में खा के ड्यूटी पे चला जाएगा। चाहे लुगाई नाड़ पे पांदर दो गऊ पर का सभा हो गया, मानस बोल नहीं सकता। अरे वो सारा पसला रोट अच्छा लाल कर लेगी तो वो उसने, और फिर उसने घी में गच मारेगी। उसको तड़ा रोट ने बालक स्कूल में डालेंगे और मर्द ड्यूटी पे एकली बैठ के खाओगी। कोडे पे ठोकरो सरपा होगी, कुत्ता मुर्गा सभा हो लिया। भाई भाई में कितना प्यार है। नंबर 2 पे क्या करना। आज भाई का भाई बैरी हो जा, भाई का भाई बैरी हो जा, नाड़ काट ले सूते की बहू जेठ में कहे चला जा, न पाड़ू मूछ न पूते की माँ बापा की कदर इसी जन टूक बगाऊ कुत्ते की। इसी वीर की मर्द फेर भी नोक चाट ले जूते की। इसी वीर की मर्द फेर भी नोक चाट ले, इसी वीर की मर्द फेर भी नोक चाट ले जूते की। सारी वीरा का जकराना है। वीर इंद्राणी, ब्रह्माणी, लक्ष्मी, सीता, सावित्री, सतवंती, अनसुईया, ये भी वीर थी जिन्होंने अपने धर्म के लिए कितने कष्ट भोगे। यो उन वीरा का जकरा है जो से जिस दिन तक प्याली आवेंगी ना, उस दिन तक लेके और इनकी अर्थी लेकर जाएगी। उस दिन तक इनका पेट का और सर का दर्द नहीं पाओगा मर्द डॉक्टर ने। उन लुगाइया का जकरा है यो जो सांझा शर में बांध के पड़ जाए ले ओटा ताप नवाई का। गुलाम वीर के घर में राज लगाई का, मरते
हाथी फंस जाते अलातारी में खुशबू के बस बवरा मरता कूद पड़े लोकारी में और जीते शेर बगेरे भयो मर जा किसी बीमारी में जीते से बगेरे भालू मर जाए इस बीमारी में। लोग फंस के दुनिया दारी में रे फंस के दुनिया दारी में यूं करनी का फल पाया ये वेशा की प्रीत जगत में ये सपने की माँ ये रजोरी का तनबोझ का पानी ये बदल की छाया ये वेशा की प्रीत जगत में ये सपने की माँ ये वेशा की प्रीत जगत में ये सपने की माया ओ, ओ, सदर नंबर 3 पे सारे नहीं जहां जहां नालायक औलाद पैदा हो रही है ओड़े माँ बाप का के हाल है। बुढ़िया एक बाल की आंगली पकड़े पाओगी एक गोदी में और एक कंध पे ये बालक तो उड़ा उड़ा पावेंगे जड़ा इस बात न समझ गए छोटा परिवार सुखी परिवार है। गणा नन्वे नहीं बेरा औलाद कितनी पैदा करनी चाहिए हंड का खाम खा के मजदूर बनाओ सजना सारा दिन वह बूढ़िया बड़कन खिलाओगी और घरा वह शिल्पा शेट्टी कुर्सी पे बैठी पाओगी 2-3 डाल के तो उठ कर गिरनू का कि पड़ोसन का या बुढ़िया इसने हमारा सारा ढूंढ खा लिया सबके में छोरिया का दिखावा है जड़न लाल लायक वहां और बूढ़ा माशान पे आगे ले आओगा और जब 2 रोटी ठीक दंदे हो नु आगे भी लाओगा और छोरा मर्रा पट्टा सुलुगा की भूखा मांगे नुगा यू बूढ़ा साबदन तास बात है इसके काम का हाथ लाना नहीं खा लिया खून इसने भी सजना सामने में जाएंगे लारा पड़ जाएगा नु कावड़ जावा अरे घर माँ बीमार पड़ी है उसने दवाई दे कावड़ के बने लाओगा सुल्फा सजना माँ बाप की क्या दशा है जहां नालायक है वहां क्या कहना मंदलावे बोलने झूठ डरे कोना खून पी लिया ढूंढ खा लिया फिर भी किते मरे कोना माँ बापा के कहे काम ने नालायक औलाद करे कोना बहुवर छोरा कदे भी भूल के सरनासी सधरे कोना बहुवर छोरा घर का मंदिर छोड़ के पूछे घर का मंदिर मंदिर के भी माई का प्यार आना भाई का होगे मरते गुलामी के राज भाई का होगे मरते गुलामी के राज जैसा कि मेरे बड़े भाई ने कोई कमी नहीं छोटी लोगों को कहने के लिए बुद्धिजीवी इंसान ब्रह्मगानी लेकिन इन बातों को वो जानेगा जो असली खानदान का असली माँ बाप की देन
हो गली के तवाड़े वाली बात को ना भाई ये चौथी कली के अंदर कौन सा इन बातों को जानेगा? नहीं तो वह नहीं जाना करते। क्या जिक्र करते पंडित जी? कैसे? आर के जगदीश के जगदीश अमृत फल में के जगदीश अमृत फल में मास छवैया के जाने बढ़िया घोड़े की कीमत में गधी चरैया के जाने पंचायत और पंचों को चूल्हे का बठैया के जाने हर खानदान की इज्जत ने बेशर्म लोगैया के जाने खानदान की इज्जत ने बेशर्म लोगैया के जाने बेसुरा गवैया के जाने बेसुरा गवैया के जाने हमने उनसे सुर में गाया के बैसाखी प्रीत जगत में के सपने की माया ओ चोरी का धनोज का पानी के बदल की छाया के बैसाखी प्रीत जगत में के सपने की माया के बैसाखी प्रीत जगत में के सपने की माया ये खुशखबरी इस एक कली के बाद कुमारी राकेश शोरान और भाई अमित मलिक दोनों तैयार रहे। ये भाई ने 100 रुपए से मान सम्मान किया, बार बार धन्यवाद। नंबर 4 पे नुबले रमेर सिंगे भैया कहानी पकड़ी क्यों करे सजनो साजल आदमी किसका नाम ले। हमने बेत आया इस बात का या कहानी बगाड़ी अंडर मैट्रिका ने। अंडर मैट्रिक में एक बीमारी असल तो ब्याह आजकल हुए नहीं होंगे और जब 5-7 किले आंदे हो अंडर मैट्रिक का ब्याह होने का सूत बैठ जाए तो गारंटी है बहू होगी +2 पास। वह +2 पास आ जाएगी, पूरे 10 दिन को लावे। 10 दिन का ब्योत होता तो 10वीं पास कर देता। 9 दिन में अपने घर का सारा पेज दे देगा उसने और वह काम का हाथ लाना बंद कर देगी। और अंडर मैट्रिक में एक और खास बीमारी हो है, घर का कितना बढ़िया काम चल रहा हो, ब्याह होंगे नया काम छेड़ेगा। नया काम के छेड़ेगा 35-40 हजार रुपया से घर के दे दे तो ठीक, ना तो किसी का गुट्ठा लाओगा और फिर पुरानी जीप लाओगा कमांडर, उस पे मारेगा रुके कैथल कुरुक्षेत्र। और वह मैडम उसकी सासू ने काम की कहेगी और उसका तेल पर के छींटे लगेंगे। वह रूस के बैठेगी रूसा की कोट पे पहले लोग ही पता इसी आकर दी नरभाग सारा दिन तो धंधा पिटती और सांझ का जब रोटियां टेम होता जब रूस जाती सब रात भूखी सोंदी। आजकल वाली मॉडर्न है, अच्छा बढ़िया नहा दोगे बढ़िया खा पी के जब रूसेंगे हुए भी मानस थे और कौन पता नहीं। ये राम कुमार गुर्जर जी, करण सिंह प्रधान जी कर्मचारी संघ के जो 14 बार प्रधान रहे, उनकी याद में उनके नाम से 500 रुपए से पार्टी का मान सम्मान करते बार बार धन्यवाद। और मेरे भाई ने ध्यान नहीं रहा है
माफी चाहूंगा। 100 रुपए से और मान सम्मान किया, बार बार धन्यवाद। सजनों वो तो आवेगा जीप ने लेके 9 बजे ही, और वह नहा धो के रोटी खा के और चुबारा में शीशा खा के और दिना की बजाय थोड़ी सी लिपस्टिक उस दिन फालतू डालेगी। अरे रूस के बैठी पाओगी वो आंदा है काम पता करा नीचे नुगा माँ तेरी बॉडी आकड़ा गई दिखी नहीं वन मन्ना नहीं बेराड़ा मरती होगी कि बुढ़िया तो पर रखी ना ठाडी, पर उसने बेरा आकड़ा मरती होगी सीधा जाएगा चुबारा में, और वह उसने 5-6 फेरे बैठी पाओगी। बोल लगा एक बार मड़ी ही नू लखाओगी उसका नहीं, और उल्टा मुंह फेर लेगी। लिपस्टिक फालतू ला रखी और आख्या में आंख गाला नहीं जी लेकर जाएगा अंडर मैट्रिक नहीं कि मैं देख रखा वो है। फिर नू कहा अरे भगवान के बात, अरे कि मैं बात तो बता डार्लिंग तू क्या न खाई। और फिर वह छोड़ के मड़ा तरला उठने डीलर ला क्या क्या थूके एक बार उसका खोप नाड़ टेक देगी। अनु कहते कि तेरी माँ सब तुम खाट ककड़ नहीं लागन देती सारी अड़ काम कर लाए रखे जी लगड़ जागा। उसने नू कौन का अपनी बुआ ने थोड़ा काम करने खातिर ला रखी है। नू कहा तू कच्चे काट और मेरी माँ ने माप देख लूंगा। ये नए नए छोरे गणे तो नू न्यारे हुए भाई कैसे नंबर 4 पर कभी ने क्या लिखा क्या बता रहा। साब बने अंडे से अरे सुल्फा गंजा दारू पिए बहुत जने अंडे से साग मेहर सिंह के गावे इसे कभी गणे अंडे सर जाट मेहर सिंह के गावे इसे कभी गणे शेर लखमी तंबे बने अंडे से ओ लखमी तंबे बने हमने पर तेरा ना कलताई का ओके मर्द गुलाम वीर के घर में राज जलवाई तेरा मां करो जलवाब की तो तेरे प्यार आना भाई का ओके मर्द गुलाम वीर के घर में राज जलवाई का ये ओके बहुत बहुत धन्यवाद।